हाय दोस्तों, आज मैंने मीशो से ये कुर्ती मंगवाया है 390 में। जैसा कि आप देख रहे हैं, पूरा चिकन किया हुआ कुर्ती है। कपड़ा भी जॉर्जेट का है, अच्छा ही है। और आप अच्छे से देख लीजिए कितना अच्छा चिकन का काम किया हुआ है, धागे का वर्क है। काफ़ी अच्छा लग रहा है, मुझे तो अच्छा लगा। देखिए बाजू पे भी वर्क है। अगर आपको भी मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप भी ज़रूर मीशो से ख़रीदें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू।